दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चले छैया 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 धूम चले। हेलो नमस्कार, हाँ जी कौन? कोरोना वायरस क्या? का है कोरोना वायरस? आपके कंधे पर। सही बताओ ना। 100%, 100%। पर पहले ये तो बताओ आप कौन हो? भाइयों बहनों, अच्छा मोदी जी हो क्या? यार मोदी जी आप भी आजकल मजाक करने लग गए। और सुनाओ क्या हाल है? बेहतरीन है। पर मोदी जी मेरे खराब है। कैसे? घर बैठे बैठे मेरे पिछवाड़े में सूजन आ गई। जरा हिम्मत के साथ बताओ। घर बैठे बैठे मेरे कुल्ले में सूजन आ गई। क्यों झूठ बोल रहे हो? राहुल गांधी की सौगन, मेरे दोनों कुल्ले सूज गए। अब मैं बाहर कैसे निकलूं? याद रखिएगा, घर में ही रहना है। फिर मैं लेटिंग क्या करूंगा? मेरा तो शौचालय ही घर से बाहर है। घर के दरवाजे पर खड़े होकर। मोदी जी आप भी मजे लेते हो। खड़े होकर भी कोई करते हैं क्या? बहुत मुश्किल होता है। फिर तो मोदी जी मुझसे खड़े होकर नहीं होगा। अगर मैं जिंदगी भर करूँ ही नहीं तो? 100% बेहतरीन है। ये तो मैं एडजस्ट कर लूंगा। पर मोदी जी मुझे मेरी गर्लफ्रेंड की याद आ रही है, उससे तो मिल सकता हूँ ना? याद रखिएगा, चाहे जो हो जाए घर में ही रहना है। मोदी जी अगर मैं उससे नहीं मिला तो वो गुस्सा हो जाएगी, फिर उसको मैं कैसे मनाऊंगा? ताली बजा करके, थाली बजा करके, घंटी बजा करके। मोदी जी वो खोड़ ली है। ये सब बजाने के बाद भी अगर नहीं मानी तो? उसके पीछे छिप करके। क्या बोलना है? भारत माता की जय। प्लीज मोदी जी मुझे बाहर ही निकल जाने दो ना। चाहे जो हो जाए घर से बाहर नहीं निकलना है। अगर मैं उसको गिफ्ट दूं तो? कभी रोका नहीं जाएगा। थैंक यू मोदी जी। वैसे क्या दूं उसको गिफ्ट में? कोरोना वायरस कहाँ मिलेगा ये? राजस्थान के एयरपोर्ट पर। मोदी जी अगर ये मुझे लग गया तो? कोई असर नहीं होगा। मोदी जी मैं मेरी गर्लफ्रेंड से फोन पर तो बात कर सकता हूँ ना? ये कतई ठीक नहीं है, उसको न करें। मोदी जी मैं उसके बिना नहीं रह सकता। मैं फांसी खा लूंगा। क्यों झूठ बोल रहे हो? फांसी नहीं, जहर खा लूंगा। बहुत मुश्किल होता है। तो फिर क्या खाऊं तो? कोरोना वायरस। इसको किसके साथ खाऊं? दूध। इसको तो खा लूंगा, पर मोदी जी मुझे उससे फोन पर बात कर लेने दो प्लीज। याद रखिएगा, 5 मिनट तक। ठीक है मोदी जी, थैंक यू।